बारिश तेज आंधी का इम्कान। सिंध डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने अलर्ट जारी कर दिया है। हैदराबाद, लाड़काना, सक्खर डिवीजन में भी तेज आंधी और बारिश का इम्कान है। राफे हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं। राफे, बताइएगा। जी बिल्कुल, देखिए सिंध डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने अलर्ट जारी किया है और हैदराबाद, लाड़काना, सक्खर, शहीद बेनजीराबाद, मीरपुर खास डिवीजन, टंडो मोहम्मद खान और दादू के कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर और चेयरमैन DDMA को मरासला अरसाल किया गया और ये कहा गया है कि मुताल्लिका डिवीजन में आइंदा 24 से 48 घंटों के दौरान कहीं कहीं हल्की बारिश और कहीं पे तेज आंधी का इम्कान है। इसलिए मुताल्लिका जिला इंतजामिया फौरी तौर पर नजला में इक़दाम करे ताकि किसी भी जानी नुकसान से बर वक्त बचा जा सके। डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का ये भी कहना है कि सिंध भर के जो बाकी अजला हैं वहाँ पे मौसम खुश्क रहेगा, लेकिन जिन अजला के बारे में बताया गया है वहाँ पे आइंदा 24 से 48 घंटों के दौरान कहीं पे हल्की, कहीं पे तेज बारिश और कहीं पे आंधी तेज का इम्कान है। बहुत शुक्रिया आपका राफे। Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अलबामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat Anstatt für un neus Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen